Hello students, good morning. Myself Neha, I am your English teacher. Students, आज हमने आपकी लाइव क्लास में साउंड ऑफ वॉवल आई रीड किया था। मैंने सभी बच्चों से साउंड ऑफ वॉवल आई का चैप्टर रीड करवाया था वन बाय वन। एक बार मैं आपको रीड करके बता रही हूँ। ओके, चलिए स्टार्ट करते हैं। आई की साउंड होती है ई, जो आपकी छोटी ई की मात्रा होती है ई, वो आपकी आई की साउंड होती है। देखिए, एन आई बी, एन आई बी निब, एन आई बी निब, एल आई डी लिट, जेड आई पी जिप, के आई एन जी किंग, बी आई के ई बाइक, एस एच आई पी शिप, एफ आई एस एच फिश, के आई टी ई काइट, टी आई एन tin. I repeat again. NIB nip, LID lit, ZIP zip, KING king, BIKE bike, SHIP ship, FISH fish, KITE kite, TIN tin. ओके, चलिए इसे नीचे पढ़ते हैं। फोनिक ड्रिल, BIN bin, TIN tin, PIN pin, SIN sin, BIN bin, TIN tin, PIN pin, SIN sin. Next, BILL bill, FILL fill, HILL hill, KILL kill. देखिए, BILL bill, FILL fill, HILL hill, KILL kill. Next line, MICE mice, DICE dice, RICE rice, NICE nice. MICE mice, DICE dice, RICE rice, NICE nice. Next line, DIP dip, SHIP shape, LIP lip, TIP tip. Dip, ship, lip, tip. Okay, next line, MIGHT might, NIGHT night, TIGHT tight, BRIGHT bright. Might, night, tight, bright. Next line, LINE line, DINE dine, WINE wine, PINE pine. Line, dine, wine, pine. And last line, LINK link, INK ink, WINK wink, SINK sink. Link, ink, wink, sink. ये तो आपका पेज नंबर 12, चैप्टर नंबर 5 आई साउंड, जो मैंने आपको रीड करके बताए हैं। ओके, सभी बच्चे रीडिंग करेंगे और डेली बुक रीड करनी है आप लोगों को। जब तक आप बुक रीड नहीं करोगे आपको रीडिंग करनी नहीं आएगी। चलिए इसकी बुक एक्सरसाइज देखते हैं। क्वेश्चन 1, fill in the blanks with correct vowels and read aloud. आपको fill in the blanks में correct vowel भरना है। चलिए देखिए, ये फर्स्ट पिक्चर है बिन, तो यहाँ पर क्या आएगा, BIN, BIN bin. Next, kid, KID kid. Next, dice, DICE dice. Shirt, SHIRT shirt. Fish, FISH fish.
KIT केट, काइट KITE काइट, पिन PIN पिन। ओके, सभी बच्चे इनको भर लेंगे। BIN बिन, KID किड, DICE डाइस, SHIRT शर्ट, FISH फिश, KIT किट, KITE काइट, PIN पिन। ये तो हमारा क्वेश्चन 1 हो गया। चलिए क्वेश्चन 2 देखते हैं। ज्वाइन द पिक्चर्स विद करेक्ट वर्ड। आपको पिक्चर ज्वाइन करनी है करेक्ट वर्ड के साथ, सही वर्ड के साथ आपको सही पिक्चर मैच करनी है। चलिए, फर्स्ट हमारा वर्ड है KITE काइट। आपको यहाँ पर पिक्चर ढूंढनी है काइट की, तो KITE काइट, काइट मीन्स पतंग, ये हमने मैच कर दिया है। नेक्स्ट RABBIT रैबिट। यहाँ पर रैबिट की पिक्चर कहाँ है, तो ये देखिए, ये हमने रैबिट से भी मैच कर दिया। LION लायन, लायन मीन्स शेर, ये हमने लायन से मैच करा है। एंड नेक्स्ट IN के इंक, ये हमने इंक से मैच कर दिया। ओके, क्वेश्चन सेकंड भी हमारा हो गया है। एंड लास्ट क्वेश्चन थर्ड, सी द पिक्चर एंड सर्कल द करेक्ट वर्ड। आपको पिक्चर देखकर करेक्ट वर्ड पर आपको सर्कल लगाना है, जो सही पिक्चर का वर्ड है आपको उस पर सर्कल करना है। ओके, MICE माइस, NICE नाइस, ये पिक्चर किसकी है, माइस की है कि नाइस की है, तो ये माइस है, आपको माइस पर सर्कल लगाना है। ओके, नेक्स्ट TIN टिन या BIN बिन, ये टिन है कि बिन है, ये बिन नहीं है, ये टिन है, TIN टिन। नेक्स्ट हमारा SIT सिट या HIT हिट, तो यहाँ पर ये सिट है, बच्चा बैठा हुआ है, हिट नहीं कर रहा है, मार नहीं रहा है, तो SIT सिट। ओके, सभी बच्चे अपना पेज नंबर 13 फिल कर लेंगे और साथ ही आपको अपनी आई साउंड रीड करनी है, इस चैप्टर को रीड करना है। ओके, थैंक यू।